काहे तुम पत्नी को घर से निकाल दिए? क्यों निकालूं मैं घर से? तो ये झूठ बोल रही हैं। अगर मैं निकालता तो इसको लेके वृंदावन गुरुजी में आता। काहे बात तो गाली सही है। देते हो पत्नी को? मजबूर करते हैं गुरुजी मेरे को। पीना तो देखो गुरु, शराब पीने वाला इंसान कुत्ता होता है, कोई भी कब हो गया ये? कुत्ता होता है। तो आप इंसान से कुत्ता काहे बन गए, देवता बनते? क्योंकि वो शराब के नशे में कुछ भी कर सकता है गुरुजी। तो आप काहे कुत्ता बनते हो? क्या करूं, प्रभु जी का इच्छा है। भगवान कहते हैं कि तुम पियो। हाँ, उनकी इच्छा है तो ही तो मैं पी रहा हूँ।